الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر سبحان الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تعالى في شان حبيبه محذرا وآمرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سلام کے بعد قابل صد تکریم انتہائی عزت کے لائق جماعت اہل سنت ضلع سیالکوٹ کے امیر جگر گوشہ شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا حامد رضا صاحب دامت برکاتہ الحشریہ حضرات علماء کرام اور برادران دین و ملت آپ خاصی دیر سے انتظار کر رہے ہیں آپ سے معذرت میں چاہ لیتا ہوں لیکن اتنا زیادہ قصور میرا نہیں ہے اس لیے کہ میں نے وقت دینے سے بڑا ہی اجتناب کیا تھا مجھے اندازہ تھا کہ میں بوجھل شیڈول عمدے کو رکھتا ہوں لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس ذات کریم نے مجھے پہلے کی طرح آج کی والا نظام فرمائے اور بنیادی طور پر میں مدرس ہوں والد ہوں ہم دو دو بچوں کو بھی بٹھا کر پڑھاتے ہیں ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہوتی اور ایک مدرس آدمی کی شان جو ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہوتی وہ تو دو دو آدمی کو بٹھا کر پڑھا لیتا ہے تو آپ کو اللہ کے فضل سے کرم سے اتنی تعداد میں غلامان رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما پہلے آپ کے سامنے جو آیات مقدسات پڑھی ہیں آپ کا اشتہار دے اس کی مناسبت سے پڑھی ہیں اور یہ اشتہار میں مجھے ابھی دیکھنے کا موقع ملا کہ اس میں اصلاح انسانیت کے حوالے سے آپ نے یہ جلسے منعقد کرنے کا ارادہ کیا تو میں نے انسانیت کے حوالے سے اور اس کی اصلاح کے حوالے سے انتخاب آیات کیا تو قرآن حکیم فرقان مجید کی جو آیہ مقدسہ یا سورہ مقدسہ میں نے پڑھی اس کی تین آیتیں ہیں اور یہ بھی قرآن مجید کا انداز دیکھیے کہ پہلی آیت سب سے چھوٹی ہے دوسری آیت اس سے بڑی ہے اور تیسری آیت پھر دوسری سے بھی بڑی ہے تو یہ جو حسن و جمال ہے اور اس کے ترتیب میں جو اللہ رب العالمین نے اثر رکھا ہے میں سمجھتا ہوں کہ بندہ اس نفاست کا نہ اہتمام کر سکتا ہے اور نہ ہی اس انداز پر وہ قادر ہو سکتا ہے اس حسن بیان پر اور اس حسن ترتیب پر وہی ذات قادر ہے جس کا یہ کلام ہے اللہ اور اس کے اظہار میں اور اس کو پہنچانے میں جو خوشبو رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کی ہے وہ اس کے اثر کو اور چار چاند لگا دیتی
بھی ہے، گویا کلام اللہ کا ہے اور لب رسول کریم علیہ السلام کا علامہ فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ نے تفسیر کبیر کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ اگر کوئی شخص چاہے کہ اسلامی تعلیمات اور دینی دستور اور اسلامی تہذیب و تمدن کا خلاصہ قرآن مجید کے کسی حصہ میں دیکھ لے تو فرماتے ہیں صرف سورہ عصر کا مطالعہ کر لے، گویا یہ اسلامی تعلیمات کا خلاصہ ہے۔ دین و ملت عقائد بھی ہیں، اس میں اعمال بھی ہیں، اس میں احکام بھی ہیں، اس میں ایمان کی حرارت بھی ہے، اس میں ذوق بھی ہے اور اس میں شوق بھی ہے اور اس میں ایک تاثیر کا سیر رواں ہے کہ جس کو الفاظ اور کلمات کی دنیا میں سمویا نہیں جا سکتا۔ رب کریم نے اس دستور کا آغاز ایک قسم سے کیا اور فرمایا کہ والعصر قسم ہے زمانے کی، لیکن اس قسم کی بات سننے سے بھی پہلے یہ ذہن میں رکھیں کہ مفسرین نے اس میں بحث کی ہے کیا یہ تین آیات مکی ہیں یا مدنی ہیں۔ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے الاتقان فی علوم القرآن کے اندر اس پر بحث کی کہ عام المفسرین کا خیال یہ ہے کہ یہ مکی ہے، لیکن کچھ آباب ایسے بھی ہیں کہ جن نے اس کے مدنی ہونے کا قول کیا ہے۔ میں اس سے صرف ایک نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ ہمارے دور میں طبیعتیں بڑی نازک ہو گئیں اور جدید تعلیم کا میدان جس پر وسیع ہوتا چلا گیا تو کوئی خیالات آوارہ بھی ہوتے چلے گئے اور مذہب کی دنیا میں لوگ یہ بھی کہنے لگ گئے کہ جی ہر بات اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب ہونی چاہیے۔ یہ آوارگی نہیں ہے کہ ہر بات اللہ کی طرف منسوب ہونی چاہیے، یہ تو حسن ہے اعتقاد کا اور ایمان کا، لیکن بہرحال اگر کوئی آدمی کسی چیز کو اللہ کے بندوں کی طرف منسوب کرے تو بعض طبیعتیں چڑ جاتی ہیں اور شاید وہ برا محسوس کرتے ہیں۔ اگر تو اخلاص کے ساتھ یہ بات کی جائے کہ ہر بات کو اللہ کی طرف منسوب کیا جائے تو اخلاص کے حسن پر نکتہ چینی کرنا یہ بجا نہیں ہے، لیکن میرا سوال یہاں پھر اپنی جگہ قائم ہے کہ دین تو وہی اچھا ہے جو دین اللہ ہے اور کتاب وہی اچھی ہے جو کتاب اللہ ہے اور امام وہی اچھا ہے جو رسول اللہ ہے، لیکن اس کے باوجود میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا اور ایک آپ کے ضمیر کے سامنے سوال رکھنا چاہوں گا کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، لیکن قرآن اللہ کا کلام ہونے کے باوجود رب کریم نے ہر صورت کی شناخت جس پر قائم کی تو اس کو کہہ دیا یہ مکی ہے یا یہ مدنی ہے، تو گویا نسبت اللہ کی طرف نہ کی بلکہ مکے کی طرف کر دی اور مدینہ کی طرف کر دی، اور اس نسبت پر یہ کسی ایک عالم کا انتخاب نہیں ہے یا اتفاق نہیں ہے، محدثین اس پر، مفسرین اس پر، اجلا علماء اس پر، متقدمین اور اس پر متاخرین سب اس بات پر متفق ہیں کہ قرآن کی یہ صورت مکی ہے اور قرآن کی یہ صورت مدنی ہے۔ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا کہ عام لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ جو قرآن کا حصہ مکہ میں نازل ہوا وہ مکی ہے اور جو مدینہ میں نازل ہوا وہ مدنی ہے، تو سوال یہاں ابھرتا ہے کہ جو قرآن مجید یمن کی راہوں میں نازل ہوا وہ کیا ہے، سوال یہ ابھرتا ہے کہ جو قرآن حنین میں نازل ہوا وہ کیا ہے، سوال یہ ہے کہ وہ قرآن مجید کا حصہ جو تبوک میں نازل ہوا وہ کیا ہے، سوال یہ ہے کہ قرآن کا وہ حصہ جو بدر میں نازل ہوا یا وادی روحا میں نازل ہوا یا ڈیڈ سی کے کنارے پر نازل ہوا یا بحر احمر کی راہوں پر نازل ہوا یا شام کو جاتے ہوئے نازل ہوا یا شام سے واپس آتے ہوئے نازل ہوا یا بحرین کے کسی ساحل پر نازل ہوا، وہ قرآن آخر مکی کیوں ہے اور وہ قرآن آخر مدنی کیوں ہے؟ نزول تو اس کا نہ مکہ میں ہوا ہے نہ مدینہ میں ہوا ہے، کہیں وادی قدیت میں ہوا ہے اور کہیں وادی قدیت سے ہٹ کر کسی جگہ پر ہوا ہے، تو وہ کیسے مکی ہو گیا اور وہ کیسے مدنی ہو گیا؟ سیوطی فرماتے ہیں جو مکہ میں نازل ہو وہ مکی نہیں ہے یا جو مدینہ میں نازل ہو وہ مدنی نہیں ہے، رب نے فرمایا میرے محبوب کا ڈیرا مکہ میں ہو تو قرآن مکی ہوگا، ڈیرا مدینہ میں ہو تو قرآن مدنی ہوگا۔ یہ بات
ना तो किसी आलिम का अपना शाख़साना है और ना किसी मुफस्सिर के ज़हन की उपज है और ना ये नाम निहार किस्म की तहकीक है। ये तो वो बात है कि जो मरवी है और 300 तफासीर जो अल्लाह रब्बुल आलमीन इस फकीर की नजर से गुजारी है, उन 300 आयात का इन पर इत्तेफाक है कि ये सूरत मक्की है या ये सूरत मदनी है। ए मौला, हम अगर किसी चीज को मंसूब कर दे तो लोग हम पर फतवा लगा देते हैं। तूने तो अपना कुरान सारे का सारा महबूब के मक्का की तरफ मंसूब कर दिया और महबूब के मदीना की तरफ मंसूब कर दिया। फरमाया कि ये शनाख्त और मेरी मारिफत की दहलीज है कि अगर मुझे कोई ढूंढता है तो मेरे तक डायरेक्ट वो नहीं पहुंच सकता, जो बरास्ता मुस्तफा आएगा वही खुदा तक तो बहुत वक्त बीत जाएगा। मैं चाहता हूँ कि सूरत का खुलासा पूरा आपके सामने ले आऊं ताकि इंसानियत की भी कोई बात हो जाए कि जो आपने उनवान कायम किया तो का कसम जमाने की। और इस पर भी फिर निस्बत की ये दूसरी झलक है जो रब करीम ने इस कसम में रख दी और इस पर मुफस्सरीन ने लिखा, खुसूसन खान दादा बेजाबी का बड़ा मारूफ मुहशी है, वो कहता है कि आम जमाने की कसम नहीं है बल्कि रब ने फरमाया कि वो जमाना जिसकी निस्बत मेरे महबूब रसूल की तरफ हो गई उस जमाने की कसम वाल आसर कसम है उस जमाने की कि जिस जमाने में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सांसें ली फजाओं में, उनको मुअत्तर किया और उनको मुनव्वर किया और उनमें रोशनी भरी और उनमें उजाले छोड़े और उनमें खुशबू रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भरी, उन हर घड़ियों की कसम और उन लहजों की कसम, उन रातों की कसम, उन दिनों की कसम, उन दकीकों की कसम, उनके आने जाने की कसम, इसलिए किसकी निस्बत दामाने रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हो गई। तो या इसमें भी तवज्जो इस तरफ फेरनी थी कि कुरान का असल मुताला वो है कि तुम हर आयत को पढ़ो तो नजर बद्दुहा के चेहरे पर रहे, हर सूरत को पढ़ो तो तुम्हारी सोचों का महवर ज़ाते रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो और तुम्हारे अफकार का मरकज जो है वो ज़ाते मुहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम हो। कसम उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है कि कुरान उसी की झोली भरता है जिसकी नजर मुस्तफा हो। एक लम्हा के लिए भी फिर गया है और अगर नजर एक दकीका के लिए भी फिर गया है तो शायद फिर कुरान हिदायत नहीं देता, कुरान गुमराह कर देता है। इसलिए कि कुरान खुद कहता है कि मैं हिदायत भी देता हूँ, मैं गुमराह भी करता हूँ। ऐ कुरान और ऐ किताबी हयात, तू किसको गुमराह करता है, तू किसको हिदायत देता है? फरमाया जो नजर बद्दुहा पे रखे उसको हिदायत देता हूँ, तो तेरा उनसे मोड़ने उसको जहां कस्मों का अहम और कस्मों का अंदाज भी हो तो वहां ये माना भी लिया जाता है कि जमाना शायद है, जमाना गवाह है, जमाना खुद गवाह है कि जो हकीकत कुरान मजीद ने बयान करना शुरू की है, ऐ हजरत इंसान उसमें गौर कर, जमाना खुद तुम्हें गवाही देगा। वह जमाना दूर नहीं होता, चाहे वो बच्चा हो तो उसने भी किसी न किसी जमाने को किसी न किसी हद तक तो देखा होता है या उसने माजी को सुना होता है, कम से कम वो हाल की खुशबू तो सुन रहा होता है और मुस्तकबिल के कुछ नतीजे अल्लाह उसको नसीब भी कर देता है। तो गोया जमा की घड़ियां तजर्बा है, जमा की घड़ियां इंसान का मुशाहिदा है। बंदा पढ़ा लिखा हो या बंदा अनपढ़ हो, छोटा हो या बड़ा हो, शराब रखने वाला हो या बुढ़ापा रखने वाला हो, जमाना उसका तजर्बा होता है। रब्बे करीम ने फरमाया कि ये जमाना गवाह नहीं है, फिर ये जमाने को गवाह बनाकर रब्बे करीम ने क्या कहा? इन्नल इंसान लफी खुसर, कि बेशक ये इंसान खसारे में है, नुकसान में है, इंसानियत दम तोड़ जाती है और दम तोड़ती रहती है और दम तोड़ती रहेगी। सवाल ये है कि वो कौन सी इंसानियत है, वो कौन सी आदमियत है कि खसारा जिसका मुकद्दर है, नुकसान जिसका मुकद्दर है और जुल्मात और अंधेरे उसका मुकद्दर है। ये भी बड़ा अछूता उन्वान है। अगर यहां इस पर मैं गुफ्तगू कर लेता तो शायद दिलचस्पियां उन्वान की बढ़ जाती कि कुरान मजीद कभी तो
एक इंसान को ये कहे कि लकद खलकन इंसान फी अहसन तकवीम, वह इंसान ये भी है कि जिसको अहसन तकवीम में ढाला गया है, उसको एक हसीन सांचा दिया गया है, उसकी तख्लीक एक अहसन अंदाज में हुई है, इंसान ये भी है। और इंसान वो भी है कि जिसको कुरान कहता है इन्नल इंसान लफी खुसर, ये खसारे में है। और इंसान वो भी है कि जिसको कुरान कहता है अर रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान, इंसान वो भी है कि जिसको रब्बे करीम ने फरमाया अल्लाह ने अल इंसान को बनाया, अल्लाह ने उसकी तख्लीक की। या मौलाए करीम, इंसान की मुतजाद सिफा तूने कुरान मजीद में बयान की, और कहीं उसको कहा ये अजूदा है, ये जल्दबाज है, कहीं कहा कि अलूहा है, कि ये लालच रखता है, ये कंजूसी रखता है, इसके नफ्स में बुख़ल भर दिया गया है। इंसान ये भी है और कुरान पढ़ने वाला भी है। ऐ मौला, तस्वीरें दो किस्म की हैं, एक में अंधेरा है, एक में रोशनी है, एक फीकी सी तस्वीर है, एक मीठी सी तस्वीर है। एक को देखो तो रूह मचल जाती है और दूसरे इंसान को देखो तो अंधेरे याद पड़ जाते हैं। ये मुतजाद किस्म की सिफा इंसानियत के हवाले से कुरान ने उभारी। मौला कायनात ने कहा परेशान होने वाली बात नहीं है, इंसान कभी निस्यान से है जो भूल जाता है, और इंसान कभी उनस से है जो मोहब्बत करने वाला होता है। वरना जो मेरे महबूब से प्यार करे वो खसारे में नहीं है, जो मेरे रसूल की मोहब्बत से दूर हो जाए वो खसारे पाकिस्तान में बातें करने लग जाता है, उसके तेज कपाल जो है वो चांद को अपना मरकब बना लेते हैं, वो भरी की दुनिया को वो मुसखर करने के लिए फर तौल रहा होता है। ये इंसान है, ये इंसान है, लेकिन रब्बे करीम फरमाता है इसकी बर्बाद को न देखना, इसके आने जाने को न देखना, इसके इसके नखीर तहकीक को न देखना, और इसके हदफ को न देखना, और इसकी टेक्नोलॉजी को न देखना। इन्नल इंसान लफी खुसर, ये खसारे में है, ये खसारे में है। और एक और आदमी को मैंने देखा कि वो अरबिस्तान के सहरा में रेत के पेट पर बैठा है और उसका घर भी नहीं है, और वो एक झोंपड़ी के अंदर बैठा हुआ है, और उसने अपने कपड़ों पर भगोल के कांटों के साथ पैवन लगाए हुए हैं और फटा हुआ अमामा उसने बांधा हुआ है। ऐ रब्बे करीम, ये कैसा है? फरमाया इसको कम न कहना, इसको कलील न कहना, इसको ज़हीफ न कहना, इसको खसारे वाला न कहना। माला ये क्यों खसारे वाला नहीं? ये ताज महल में बैठा हुआ है और ये मरीख की तरफ जा रहा है, और ये झोंपड़े में बैठा हुआ है, और इसकी सवारी के लिए खच्चर है, गधी है, और घोड़ा है जिस पर बैठा है, और ये घंटों के अंदर हवा को मुसक्कर कर रहा है। तू कहता है ये खसारे में है, और झोंपड़ी वाले को कहता है इन्ना कहना कल हो, ये खसारे में नहीं है, ये कौशल वाला है, ये कसरत वाला है, ये नाम महदूद है, इसकी दुनिया महदूद नहीं है, और इसका फैजान महदूद नहीं है। फी जिलाल कुरान, कुरान मजीद की एक तफसीर है और सैयद कुतुब ने लिखी, शौक उसका दूसरे मसलक का है, लेकिन इस आयत पर एक गजबनाक जुमला उसके कलम से निकल गया। वो कौसर का माना ये कहता है मुतलक लामहदूद, मुतलक लामहदूद, और कहता है महदूद जो तुझे दिया है ना वो मुतलक लामहदूद है, बाकियों को माफ माफ के दिया है और तुझे बगैर माफ के दिया। कल कौसर सुबोया झोंपड़े में बैठने वाले को कौसर से ताबीर कर दिया गया। मुझे ये बताइए कि उसके पास है क्या, उसकी दुनिया में है क्या, उसके घर में है क्या, उसके झोंपड़े में क्या है कि रब्बे करीम कहता है कि ये कौसर वाला है, इसको कलील न कहना, इसको महदूद न कहना, इसको थोड़ा न कहना, इसको नजार न कहना, इसको ज़हीफ न कहना, इसके इसके बगलों में कौसर की दुनिया है। ऐ मौला, ऐ मौला, इसके
इसके पास है क्या? क्या ये सच नहीं है कि ये ताजमहल में बैठता है लेकिन मेरे मुस्तफा से दूर है? वो झोंपड़े का बलाल है लेकिन नजर मतलबी रब्बे करीम ने सुना ये थोड़ा नहीं है, ये कलील नहीं है। रब्बे करीम ने इसको कसीर दौलत अता फरमा रखी है। और मैं ये भी कह दूं कि कुरान मजीद ने जो कुफार के आमाल हैं, ये भी बड़ा दिलचस्प हुआ कि कहीं कहा कि मसल लजीना कफरू बेरबिहिम और कहीं कहा बल लजीना कफरू। ये जो काफिर लोग हैं, यहूदी हैं, ईसाई हैं, बातिल परस्त हैं, हुनूद हैं, जितने भी हैं, आमाल हूं का रमात, कुरान मजीद ने कहा कि इनके आमाल ऐसे हैं जैसे शाही होती है, सुहागा होता है, फास्तर होता है और सुहा होता है। शायद आपकी जबान में सुहा कहते हैं, फास्तर कहते हैं। आमाल हूं का रमात, कुरान मजीद ने कहा कि इनके आमाल शाही की तरह है और फास्तर भी ऐसी और सुहागा भी ऐसा कि जिस पर झक्कड़ वाले दिन हवा चले ना तो उसका जर्रा भी ना हो। बरादराने गिरामी, वो अमेरिका, वो इटालियन, वो ये, वो कहते हैं कि आज हम सुपर पावर हैं। रब्बे करीम ने कहा आमाल हूं का रमात, इसे धोखा न खाना, उनके आमाल शाही की तरह है, खासकर की तरह है। और वो मुसलमान जो टूटी हुई मस्जिदों के अंदर, फटी हुई जजाइयों पर बैठे हैं, उनके आमाल में शिकस्ता है। मौलाए करीम ने कहा कि इनको थोड़ा ना कहना इन्ना, इसलिए कि कुफर मिटने के लिए है और मोहम्मद का फैजान रहने के लिए है। जबान गवाह है, कसम जबान की कि ये इंसान खसारे में है। मैं इंदा कल कौशल पर एक मौका पर दर्श दिया कि मेरे मस्जिद में मेरे एक मुक्तदी हैं, वो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के सेक्रेटरी रहे और है वो साइंसदान, डॉक्टर मोहम्मद हनीफ उनका नाम है और नोबेल प्राइज उसने जीता है वर्ल्ड में और साइंस ने बड़ा नाम पैदा किया। और ये एटम की दुनिया का वो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का मामिल है कि ये जो एटम की दुनिया मुसक्कर हुई। तो मैं जिस वक्त फारिग हुआ दर्श देकर तो मेरे कमरे में आए और मैंने देखा कि डॉक्टर हनीफ साहब की आंखों से आंसू जा रहे और वो मुझे कहने लगे कि शाह साहब खड़े हो जाए। मैंने कहा यार तेरा पता नहीं क्या सेट स्कैन कराने लगे हैं डॉक्टर साहब। मैं अपनी कुर्सी पर खड़ा हो गया तो जारो कतार हुआ और जारो कतार होने के बाद कहा शाह साहब मैंने FSC की, मैंने BSc की, मैंने PhD की, मैंने MPhil किया, मैंने 12 नोबल प्राइज लिए, मैंने केमिस्ट्री, मैंने फिजिक्स की दुनिया का मैं शाह साहब, मैं शहनशाह हूं। और पुराने मजीद कहता है डॉक्टर नहीं तू कुछ नहीं है, तू कुछ नहीं है, तू कुछ नहीं है। और मेरे अंदर वाला हिल गया है और मैंने कहा डॉक्टर नहीं तू कुछ नहीं है। और शाह जी कसम खुदा की अगर सूरह कौसर हुजूर के दिल पर नाजिल ना होती ना तो मैं गुमराह हो गया होता, गुमराह हो गया होता। फिर मैंने सूरह कौसर सुनी तो मैं समझ गया हनीफ वो साइंस में कुछ नहीं है, वो मदीने वाले पर दुरूद भर नसल को जगा। रक्ष तसव्वुर कहीं से घूम करके किसी और तरफ मेरा निकल गया तो मैं एक और हवाला देने लगा कुरान मजीद का। एक और मकाम पर कुरान मजीद ने कहा कि आमाल हूं का शराब है, ये जो काफिर लोग हैं इनके आमाल शराब की तरह है, शराब की तरह अस्थी अपनी हो बात की सी है, ये नमाइश शराब की सी है। ये शराब क्या है कि आप सहरा में चल रहे हो और कहीं आप देखें और दूर आपको पानी नजर आए लेकिन चमकता हुआ करीब जाए तो पानी ना हो वो रेत हो तो उसको बोलते हैं ये शराब है। मीर ने इसी को अपनी शहर में बयान किया कि हस्ती अपनी हुमाब की सी है और ये नमाइश शराब की सी है कि अपनी जिंदगी तो पानी के बुलबुले की तरह है और गहरी के गहरी और ये नुमाइश शराब की सी है और ये दुनिया जो तुम्हें नजर आती है गाड़ियां चक्का चौक ये कारोबार हयात ये हंगामा है हयात ये कुछ नहीं है ये ऐसे ही है जैसे सहरा हो।
तुम पानी समझो और करीब जाओ तो वो रेत निकल आए, ये धोखा है। मौला कायनात ने कहा ये काफिर लोग आमालुहुम कसरा, इनके आमाल ये शराब की तरह है, धोखा धोखा। मुसलमानों इनसे धोखा न खाना, ये खुद फरेब है, ये खुद धोखा है, ये खुद फरेब है, ये खुद धोखा है। और एक ऐसा तबका भी था कि जिसको कुरान मजीद ने कहा सारी दुनिया सारी साइंस और सारी टेक्नोलॉजी तो इनके पास, लेकिन कुरान कहते हैं खैरुल बरिया, यानी सबसे आला मखलूक ये है। वो पता ही किसको कहा गया, ये हुजूर के सहाबा को कहा गया कि ये खैरुल बरिया है, ये सबसे ऊंचे हैं, ये सबसे बाला है, ये सबसे बाला है, ये सबसे आला है, ये सबसे राशिद है, ये सबसे मुनव्वर है, ये सबसे आगे है, ये सबिकून अव्वलून में है। ऐ मौला सारी दुनिया के नशे तो इनके पास और तू कहता है खैरुल बरिया इनके पास, पर मैं इनको ना देखो, इनकी नजर जिस तरह सफर कर रही है मोहम्मद का चेहरा देखो। والعصر ان الانسان لفي زمانہ شاہد زمانہ گواہ ان الانسان لفی خسر انسان خسارے میں ہے اور اگر میں چاہتا نا تو میں ایک ایک دولت مندوں کا نقشہ بتاتا اللہ میں تمہیں سلطانوں کا نقشہ بتاتا کہ قرآن مجید بادشاہوں کی قیمت قرآن مجید بادشاہوں کو تو یہ کہتا ہے इन्नल मुलूक इज़ा खलूहा अफ़सदूहा, कि ये जो मलिक और बादशाह लोग हैं ये तो जिस बस्ती में जाते हैं फसाद मचा देते हैं, फसाद मचा देते हैं। जो बेइज्जत होते हैं उनके सरों पर ताज रख देते हैं और जो शरीफ होते हैं वो उनकी इज्जत का जनाजा निकाल देते हैं। ये बादशाह है जो कि इज्जत वालों को जलील कर देते हैं और हकीर कर देते हैं। लेकिन ये मुस्तफा वाले जो है ना वो जिस गली में चले जाए वो बाबा वो रोशनी बांटते हैं, ये लोग उनके नकूशे राह तलाश करते हैं। फिर रब्बे करीम उनके बारे में कहता है कि जिसने मुझे ढूंढना हो तो मेरा रास्ता फिर उनका रास्ता है जो इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता है। इसलिए उसकी नहीं है, ये मदीने वाले मुस्तफा की है। वैसे इसमें भी एक राज है, बता दिया ना कि अगर मैं अपनी बात आपको बताता हूं, मैं नार्वे गया तो मुझे शौक पैदा हुआ कि मैं वो जगह देखूं कि जहां ईशा नहीं होती और सूरज डाइवर्ट कर जाता है। तो मैं दो चार साथियों के साथ उस जगह की तरफ बढ़ा तो रास्ते में मुसलमान भी मिले, गए मुसलमान भी मिले। एक जगह हम खेत में बैठे तो एक आदमी किसान वहां पर काम कर रहा था, तो मैंने कहा चलो यार दावती भेज दू, इसको कोई ना कोई तो इस्लाम की बात करूं, याद तो रखेगा। उसको मैंने बुलाया, खैर यार तुर्की वाले बन तुर्की ना निदान, ना उसको अंग्रेजी आती थी ना मुझे नॉर्वेजियन नाम मिला था, लेकिन मेरा साथी जो था वो ट्रांसलेटर था, अच्छा इंटरप्रेटर था। उसको मैंने बिठाया तो वो आदमी कोई मेहमान नवाज था, उसने कहा ठहरो मैं आपको एक फल पेश करता हूं। यार इस तरह गोल सा फल वो लाया, वो मैंने देखा नहीं था पहले, मैंने खाया नहीं था। ये जो अनदेखी चीज हो ना तो बंदा बहुत मीठी भी हो तो बंदा जरा मुंह पर देर से ना, इसीलिए अल्लाह ने जन्नत के बारे में कल मौतूब ही मुतशाबे, अल्लाह तो मुझे जन्नत में जो तुम्हें फल देगा ना मिलते जुलते होंगे, ताकि यही ना हो कि अल्लाह को क्या फल दे, उनको मजा है तो जन्नत है लेकिन ये नहीं मेरा मुंह ही ना मर जाए। अल्लाह ना देखने में सेब होंगे लेकिन उनकी लज्जत कुछ और होगी, वो देखने में अंगूर होंगे लेकिन उनकी हलावत कुछ और होगी, वो देखने में केले होंगे लेकिन उनकी मिठास कुछ और होगी। तो जिस वक्त मुझे वो फल दिया गया तो मैं उसको खा ना सका। मैं अब यार ये भी पता नहीं होता, मुझे बताइए अगर जिंदगी में पहली दफा आपको अखरोट मिले उसके ऊपर छिलका हो तो
तो पहले तो आप सोचेंगे कि पता नहीं ऊपर से खाते हैं या टोल के बीच में से खाते हैं। बंदे को लिखा लग जाएगा कि आया कहीं ऊपर से खाते हैं या नीचे से खाते हैं। मुझे ये गलत फहमी हुई कि ये फल पता नहीं ऊपर से खाते हैं या टोल के बीच में से खाते हैं। तो मैंने उसको मुतजस्सिस निगाह से देखा तो उसने मुझे फल खुद तोड़ा। तोड़ने के बाद उसके अंदर से गिरी निकाली और पहले खुद खाई और खाने के बाद फिर मुझे खिलाई। अब उसने पहले नमूना कायम किया और बाबा फल इतना रसीस इतना मीठा कि मैंने कभी खाया ना था। आओ मौजू की तरफ। ओ भाई रास्ता सोना भी हो अगर ना वो अल्लाह की तरफ भी जाता हो तो अगर चला हुआ कोई भी ना हो ना तो बाबा बंदा डरेगा मैं कहीं खूह में ना चला जाऊं और मैं कहीं खड्डे में ही ना चला जाऊं। और रब ने फरमाया डायरेक्ट ना आना उस रास्ते पर जाना जिस पर पहले अब्दुल कादिर जिलानी थे। वो जिस तरह को चलते रहे हैं ना तो तुम्हारे लिए मुश्किल नहीं होगा उन राहों पर चलना। इसलिए रब ने फरमाया सिरातुल ला नहीं सिरातुल लजीना अनअमत अलैहिम। तुम्हारे लिए नकूश राह बंदगाने खुदा में है अल्लाह में है। तुम उनसे करीब होगे तो रब्बे करीम तुमसे जन्नत को करीब कर देगा। सूरह यसर मेरे उनवान से पीछे ना हट जाए। मुझे ये डर भी है अगर मैं आपको कहूँ कि अल्लाह वाले अल्लाह ताला ने सूरह फातिहा में सिरात अल लज़ीना अनअमत अलैहिम जिंदगी गुजारने के लिए कहा पूर्ण मासा लिखी सच्चों के साथ रहो। और जिस वक्त जन्नत में दाखिले की बारी आई ना तो वहां भी इराम ने कहा कि या अय्या तुहा नफ्स मुतमइन्ना इर्जिई इला रब्बिक राजियतन मर्जिया वादखुली फी इबादी वादखुली जन्नती। राम ने फरमाया पहले मेरे बंदों में दाखिल होना बाद में जन्नत में दाखिल होना। जन्नत बाहर वाली बात है पहले मेरे बंदे हैं। यू वुड हैव टू अडॉप्ट देम पहले तुम्हें मेरे बंदे अडॉप्ट करने पड़ेंगे। अगर उन्हें अडॉप्ट कर लिया तो फिर मेरी जन्नत तुम्हारे लिए है। इन्नल इंसान लफी खुस्र वो गोया साईं। असल में खसारे में बंदा वो है जिसका कोई हादी नहीं है। असल में खसारे में वो शख्स है जिसकी कोई सोबत नहीं। असल में खसारे में वो शख्स है जिसके लिए कोई नक्शे राह नहीं। असल में खसारे में वो शख्स है जिसकी मंजिल मुअय्यन नहीं है। असल में खसारे में वो शख्स है जो अंधेरे में है वो जो रोशनी में है वो खसारे में नहीं है। पता नहीं मेरा भी बाबा हिसाब है न चलू तो मैं 50 लाख का इज्तिमा हो तो 20 मिनट तकरीर कर देता। और हमें रजा साहब ने कहा दायान शान नहीं है चल पड़ा हूं तो इधर चल पड़ा। एक और कुरान मजीद की आयत का आपको हवाला देता हूँ। मैं सारी जिंदगी तो मैंने कुरान मजीद की खिदमत की अगर ये जमात सुन्नत ने यार मेरे मौजू बदल गए। अब फिर भी कभी कभी करता है मैं दरस कुरान मजीद दूं और उसी अंदाज में दूं लेकिन जाहिर है तंजीम तो फिर तंजीम होती है। तंजीम चलाने के लिए फिर माहौल क्रिएट करना पड़ता है फिर बहुत सारी बातें तंजीमी तहरीकी नौत की भी करनी पड़ती हैं। तो बीच में मैं ये मसाला तो जरूर लगाऊंगा कि जमात अहले सुन्नत के मंशूर दस्तूर को न भूलें अपनी गलियों में अपने मसलक को न भूलें अपने घरों में अपने मसलक को न भूलें और अपने माहौल में अपने मसले को न भूलें। कल मुझे एक बहुत पढ़ा लिखा बंदा मिला कामों के में तो कहने लगा शाह जी वैसे तेरी बातें सुनने का बड़ा दिल करता है बंदा तो बड़ा लजीज है लेकिन तू ना यार ये सेक्रेटरिएट बुलाया वो भी पाकिस्तान सुन्नी सेक्रेटरिएट यार कोई अच्छा सा नाम रख लेता। मैंने कहा कुछ सुन्नी मारे मैंने कहा शर्म खाओ कि दूसरे जो आपके मुखालिफ लोग हैं ना उनकी रियासत है पूरी शिया वो शिया के लाने से हिचकिचाते नहीं। सऊदी अरब वाले हैं वो नजदी हैं भाभी हैं तो वो तो कभी नहीं उन्होंने कहा कि हम अपने अकायद में जो हम शर्माते हैं। आपको ये सबक पढ़ाया जाता है कि तुम शर्माओ मॉडर्न हो जाओ लिबरल हो जाओ और तुम अपने मसलक को भूल जाओ और चांद दार रसन को चूम लो और मौत के तख्ते पर चढ़ जाओ लेकिन अपना मसलक न छुपाओ अपना मसलक न छुपाओ। वल असर इल्ला इंसान लफी कुस इल्ला लजीना आमनु व अमिलु सालिहात। तो कुरान मजीद की जो आयत मुझे याद आई मैंने बताया था ना कि खसारे में तो वो है जिसके पास नूर नहीं है। खसारे में तो वो है जिसके पास हुजूर की निस्बत नहीं है। खसारे में तो वो है जिसकी मंजिल नहीं है।
खजाने में तो वो है कि जिसकी उंगली पकड़ कर कोई ज्यादा है और सिराते मुस्तकीम पर उसको जलाने वाला नहीं है। बाबा वो खजाने में है। अल्लाह अकबर। कुरान मजीद ने एक जगह कहा और क्या खूब कहा, मौला करीम ने कभी आप जुगनू पहचानते है जी, जुगनू पहचानते कि जुगनू की पीठ पर ना, जुगनू की पीठ पर अल्लाह ताला ने टॉर्च बांधी हुई। रात को मैं देखो ना, पता नहीं आपकी बजा रही ना, जुगनू को क्या कहते हैं, वो जो ठिकाना आते अल्लाह ताला ने टॉर्च बांधी है उसकी पीठ पर, और वो रात को जिधर जाते होता है इतना सा छोटा सा कहते हैं मिलका जाना, लेकिन बाबा उसको बड़े बड़े भी देखते हैं, उसको मालदार भी देखते हैं, उसको छोटे भी देखते हैं, उसको गरीब भी देखते हैं। वो क्यों देखते हैं उसको, होता छोटा सा किया लेकिन उसको सारे क्यों देखते हैं, वो उसकी पीठ पर टॉर्च बनी हुई है, रोशनी बनी हुई है। तो कभी हमने देखा पुराने जमाने में, मैं तो देहाती आदमी हूँ, ये भी सियालकोट में याद, पुराने जमाने में देहाती ये सारे हमारे पाकिस्तान के सारे शहर ही देहात थे, अब ये शहर बन गए। तो पुराने जमाने बिजलियां जब नहीं होती थी ना, तो एक गांव से दूसरे गांव में आप जाते तो चंद लकड़ियां या इस किस्म की चीज मिला करके उनको आग लगा लेते, या रबड़ होती उसको आग लगा लेते, तो आप एक गांव से दूसरे गांव तक पहुंच जाते। हमारी हिंको जबान में उसको बोलते हैं मूरा लगा करके, वो चलना मिशल मिशल बना करके आप चलते और उसकी रोशनी में चलते। आओ मौला कायनात ने एक जगह तुम्हारी नस्बतों का बयान किस खूब और किस पर पूर अंदाज में कुरान मजीद ने कहा, फरमाया के हा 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 हा, वो शख्स वो शख्स वो शख्स कि अफमन का ना मैतन, या वो शख्स जो मुर्दा था, मुर्दा मुर्दा मुर्दा, फाख यही ना हमने उसको जिंदा किया, वह जालना लहू नूरा, और फिर हमने उसके बदन में नूर घूम दिया, यमशी बिही फिन्नास, अब देखो वो लोगों में चलता है, वो लोगों में चलता है, कमा मसलहू फिज़्ज़ुलुमात लैसा बिखारिजिन मिन्हा। कुरान मजीद ने कहा क्या ये उस शख्स की तरह हो सकता है जो अंधेरों में हो और उससे निकलने वाला ना हो। बाबा छोटा सा टीकाना होता है और उसकी पीठ पर छोटी सी किंदीर होती है, और रात को छोटे भाई उसको देखते हैं, और हमने बना ये मुर्दा है जिसके सीने में निस्बत रसूल नहीं है, हमने मुस्तफा की जियारत करके उनको जिंदगी दी सियाबा को, और फिर उनको नूर दे दिया, और फिर देखो वो लोगों में चलते हैं तो सबकी नजरें उन पर है, असल में उनको नहीं देख रहे, नूर मुस्तफा को देख रहे हैं। इंसान वैसे सुनियो, तुम इसलिए खसारे में नहीं हो कि अल्लाह ने तुम्हें निस्बत करने रखा था। यार ये बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी चीज है। मैं कहता हूं कि कभी हमारे इलाके में, आपके इलाके में, मेरी एक आदत है, मैं मजसूमों से मिलता हूं, महसूस अल्लाह वाले आदत में मिलता हूं, तो मैं बातें भी बड़ी अच्छी करते हैं, खूबसूरत खूबसूरत बात, अच्छी अच्छी बातें सुनाती हूं। एक दफा एक आदमी से मिला तो उसने मुझे बहुत अच्छा मकूला सुनाया, उसको मैंने बड़ा याद किया। वो कहने लगा शाह जी, यतीम वो नहीं होता जिसका बाप मर जाए, यतीम वो होता है जिसका अखलाक मर जाए, होता है जिसका अखलाक मर जाए। एक दफा मैं एक और आदमी से मिला तो उसने मुझे मैंने कहा कोई नसीहत कर, तो उसने कहा कि शाह साहब पहले नसीहत तो बाद में रोटी खाओ। मैंने कहा मैं नहीं खाता, वैसे मैं इनकार कर देता हूँ लेकिन अहमद रजा साहब मुझे फंसा लेते हमेशा, तो अगर मैं नहीं कहता यार सुनियों का एक घंटे का जलसा होता है, दो घंटे खाने में लगते तो वक्त बचाने के लिए भाई खाने पीने से अपने टीए पर जाकर खा लो तो काम अच्छा होता है, भाई एक शमूली कहो सेवन अपनी बोतल पी लो भाई काम चल जाता है। लेकिन इन खाने पीने के मामला में भी हमें बहुत सारा अपने टारगेट से और आदाब से दूर कर दिया। तो मुझे कहने लगा शाह जी खाओ, मैंने कहा बाबा नहीं खाते, और कहने लगा प्रपति ना खाना तो खुदा का काम है, ऐसे अल्लाह ना बुरा शरीर कर ऐसे ने खाने खाने हैं, ये बंदा होने की दलील है कि हम खाते हैं, ये बंदा होने की दलील है, ना खाना तो ये अल्लाह अल्लाह का काम है, हम तो खाते हैं इसलिए हम अल्लाह के बंदे।
मैं यार उस बाबा ने मुझे डंगा फेंक दिया यार, बंदा बड़ा चंगा यार, बड़ी सोहनी बात है। इसी तरह तनाका है, तनाका है बड़ा मालूम थी सारे प्राइम मिनिस्टर हो ये। एक दफो मैं उनके पास गया तो यार बाबा जी सलाम दुआ भी हुई, उन्होंने कहा कि शाह जी सोटी खानी है, मैंने कहा नहीं खानी, तो वो कह रहा नहीं खानी, मैं कहा मैं तो प्राइम मिनिस्टर थोड़ा ही बनूंगा यहाँ तो बाबा प्राइम मिनिस्टर बनते हैं डंडे खाते, ये होता है वो होता है। लेकिन मैं जो बात बताने जाता हूं, कभी तुमने तो देखा कि अगर एक घड़ा पानी भर के ना कोई मैसूर कोई मलंग कोई कलंदर किसी दरख्त के नीचे बैठ गए और बैठ जाए तो यकीन जाने वो तकिया पीर साहब बन जाता है और आने जाने वाले वहां बैठते हैं, आने जाने वाले उसको सलाम करते हैं, आने जाने वाले खैर पैदा होती है ना जिस वक्त बदन के अंदर, तो साहब लोग उसको देखने लग जाते हैं। और याद रखना सबसे बड़ी खैर जो है वो निस्बत रसूल है, और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत है, और जिस वक्त जो निस्बत की खैर और निस्बत की दौलत बदन के अंदर आती है, मुझे कसम उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, फिर बादशाह भी सलाम करने लग जाता, बादशाह भी सलाम। वल असर इन्नल इंसान लफी खुस्र, वैसे इसका एक माना यह भी है, मुझे तो बड़ा तजर्बा है, अल्लाह आपको यह तजर्बा ना कराए कि मैं हार्ट का मरीज हूं, मुझे 1988 में पहला अटैक हुआ हार्ट का, तो उसके बाद मुझे तजर्बा है। अभी अल्लाह ने कुछ कारण फरमाया, फजल फरमाया कि मैं कोई खड़े होकर गुफ्तगु कर लेता हूं, वगरना तो मेरे लिए बोलना ही मुश्किल हो गया। ये या रसूलल्लाह के नामों की बरकत है कि गली गली नारे लगवाए और अल्लाह ताला ने करम से नवाजा, अब कुछ देर में खड़ा होकर बोल लेता हूँ, वगरना हार्ट के मरीज इस तरह जान फिशानी और मेहनत से काम नहीं करते। लेकिन मैं आपको बताने लगा हूं कि मुझे तजर्बा है, अल्लाह आपको ना कराए। एक खसारे का मतलब ये भी है कि ये जो सीने के अंदर दिल है ना, इसकी एक तभी उम्र है, इसकी एक फिजिकल लाइफ है, ये जिस तरह एक चीज हो वो इस तरह होती रहे बंद होती रहे आखिर जाकर उसने रुक जाना है, आखिर जाके रुक जाना है। मेरे बच्चे, मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे बुजुर्ग, ये दिल धक धक कर रहा है, ये आखिर जाके रुक जाएगा, ये आखिर जाके रुक जाएगा, ये अपना काम छोड़ देगा और मौला कायनात देगा, ओ इंसान तू खसारे में जा रहा है, तेरी उम्र कम हो रही है, तू मौत से करीब हो रहा है, तू गौर नहीं कर रहा, तुझे गौर करना चाहिए कि तेरी लाइफ जो है वो खत्म हो रही है। इन्नल इंसान लफी खुस्र, बंदे को फिक्र लग गई कि मेरी कभी लाइफ तो खत्म हो गई, मेरी अब दिल की मशीन बंद होने वाली है, मौला कोई ऐसा राज भी है कि मैं खुश हो जाऊं, मैं मरू ना। रब्बे करीम इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात, ओ मरते तो वो हैं जो काफिर होते हैं, जो हुजूर के मुनकर होते हैं, तू सीने में ईमान ले आ, अल्लाह को जिंदगी को इस जिंदगी से कभी बना देगा, जो जिंदगी को इस जिंदगी से कभी बना देगा। इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात वतवासौ बिलहक वतवासौ बिस्सब्र, और ईमान जैसी और मोहब्बत जैसी कोई दौलत नहीं है। आप आले सुन्नत हैं और ये हज का महीना है, आप जानते हैं हज होने वाला और ईद आने वाली, सर ईमान इश्क इश्क है, ईमान मोहब्बत ही मोहब्बत है। जिस आदमी को मोहब्बत हासिल नहीं है ना, इसका मतलब उसको ईमान की हकीकत हासिल नहीं है। मैं तुम्हें हज के हवाले से करंट मौजूद के हवाले से ये बात बताने लगा कि देखो ये क्या चीज थी। क्या आप उलमा जानते हैं कि रसूलुल्लाह अलैहि सलाम ने हज किया तो 100 ऊंट अपने साथ लेके गए, एक ही हज हिजरत के बाद आपने फरमाया तो उसमें 100 ऊंट अपने साथ लेके गए। और हदीस शरीफ में आता है कि जिस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी देने लगे तो 63 ऊंट नबी अलैहिस्सलाम ने अपने भाग से ज़बह फरमाया, और 37 ऊंट हजरत अली अल मुर्तजा ने ज़बह फरमाया।
वाक्य नहीं बयान करता, वाक्य बयान करता था कि देखो हदीस शरीफ में आता है कि तफिकना आई यस्तलिफना, कि वो ऊंट जो है वो इस तरह बड़े हुजूर की तरफ और हर ऊंट अपनी गर्दन दूसरे से पहले हुजूर की छुरी के नीचे रखा, तफिकना यस्तलिफना कि वो जो ऊंट है वो अपने सरों में से हर आदमी हर ऊंट अपना सर बढ़ाता कि हुजूर की छुरी पहले चल जाए। और रहमत के आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 63 ऊंट ज़बह फरमाए। वह जानवरों में भी ये शऊर था कि मेराज मौजूद जो है वो इश्क रसूल है, वो मोहब्बत रसूल है, वो नस्बत रसूल है, और अगर ये दौलत मुयस्सर है तो सब कुछ है, और अगर ये दौलत मुयस्सर नहीं है तो इंसान खसारे में है। बरकाने गिरामी, फिर मैं आपको बताऊं कि रसूलुल्लाह अलैहि सलाम ने इससे पहले जब हल्क कराई थी, आपसे सर मुंडाया था, तो आप जानते हैं कि मामर बिन अब्दुल्ला को बुलाया और रसूलुल्लाह अलैहि सलाम ने दाएं तरफ के बाल मुंडो और सहाबा का हुजूम हो गया नबी अलैहि सलाम के गिरदा के, तो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पता है बालों के बारे में क्या कहा, फरमाया कि कस्मु बैनन्नास, इन बालों को नीचे नहीं इनको लोगों में तकसीम कर दो। बरादरान गिरामी, आज तो तबर्रुकात पर पता नहीं क्या क्या फतवे लगाए जाते हैं, लेकिन मैं इससे अकज ये करता हूं कि दीन इश्क रसूल है, दीन मोहब्बत रसूल है, ईमान निस्बत रसूल है। अगर ये दौलत है ना तो फिर तुम खसारे में नहीं, अगर खाने के लिए लुकमा रोटी नहीं मिलती परवाह नहीं है, नजर मेरे मुस्तफा करीम पर करो, तुम सबसे आला हो बाला हो, इसलिए कि गुलाम रसूल जो है वो न दुनिया में हकीर होता है न क़यामत में जलील होगा, यहां भी उसको इज्जतें मिलेंगी और क़यामत के दिन भी उसको इज्जतें मिलेंगी। तो ईमान का फिक्र भी करें, टेलीविजन से लेकर के केबल कल्चर तक एक एक चीज तुम्हारे ईमान की दुश्मन है, तो अपने ईमान को महफूज करने के लिए वो सोने कोई आंख बंद करने का भी तरीका सीखे, आंख बंद करके किसी अल्लाह वाले की महफिल में आने का भी कोई तरीका सीखे। सब कुछ दौलत ही नहीं है, और यार भाई अपने दिल की धड़कनों में बहुत, मैं यकीन जाने कि ताजा ताजा मेरा मुताला या इब्ने आशूर का है या सैयद कुतुब का है, तो उसने एक बात यहां भी बड़ी दिलचस्प की, वो लिखता है कि ईमान क्या है, वो लिखता है कि इंसान के सीने के अंदर, एक तो फिक्र की तारीफ है ना, फिक्र की तारीफ से हटकर कहता है इंसान के अंदर रूह है, फरमाया कि जिस वक्त रूह का इत्तेसाल अल्लाह ताला की जात और हुजूर की जात से हो जाता है तो फरमाया ये ईमान बन जाता है, और फरमाया कि जिस वक्त सीने में ईमान आ जाता है तो ये हाथ वो ही कुछ करते हैं जो हुजूर करवाते हैं, फिर ये हाथ वो नहीं करते जो रसूलुल्लाह अलैहि सलाम ने चाहे, फिर शराब लोग अपने मुंह से नोच कर फेंक देते हैं, फिर कामागरी करते वीरान वीरान हो जाते हैं, फिर बदकिरदारी खत्म हो जाती है, फिर सीरत तैयबा के फूल खिलते हैं और मुसलमान वो कुछ नजर आता है जो कुछ जनाबे रिसालत ने माफ सल्लम चाहते हैं। तो बरादरानी गिरामी, माफ अगर कर दे मुझे, मैं आपकी जमात का नाज़िम आला भी हूं, मुसाफिर भी हूं, तो मैं आपसे माजरत चाहूं कि आले सुन्नत की एक बदकिस्मती है कि हमें बदअमली बड़ी है, हमें की अमली जिंदगी में वो बातें नहीं मिलती जो कि मिलनी चाहिए, तो हमारे अंदर अमल का इंकलाब भी, अमल का इंकलाब भी आना चाहिए, और अमल साले उस वक्त होगा कि जिस वक्त नमूना रसूलुल्लाह अलैहि सलाम का हो और इंसान का बदन नबी करीम अलैहि सलाम की सुन्नतों में डूब गया है। तो मेरे अजीज, मैं आपको तो नहीं जामत दूंगा, लेकिन मैंने परसों एक जगह चौक आजम में खिताब किया तो पता नहीं क्या मसलूदी आ गई, मैंने कहा यार खड़े हो केड़े केड़े बगैर डायरी रख सकते, जोर दी सुन अल्लाह की कसम 37 साल में खड़े हो सुहान, बहुत उन्होंने डायरिया रखने का वादा किया, अगर कोई गंदा काम है ना जो मुझे नहीं पता, अगर मेरे अंदर कोई है तो मुझे दूर करना चाहिए, चांद अगर आपके अंदर कोई गंदा काम है जो अल्लाह को नापसंद हो और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नापसंद हो, तो बच्चे उससे जान छुड़ाओ और तौबा करो, फिर तुम देखो कि तुम्हारे ये नारे और तुम्हारा ये इश्क क्या रंग लाता है, और रसूलुल्लाह अलैहि सलातो सलाम क्या अता करता,
यहाँ आपके सियालकोट कोई डस्का से करीब पुरास्तान आली अलीपुर शरीफ के खलीफा है, वो उनका आज मुझे कल खत मौसूल हुआ। मुझे जाती तौर पर तो ख्वाबें आती हैं कि मैं अपनी कोई करामत आपको बताऊ, इसलिए कि मैंने एक दफा मुझे एक साफी ने पूछा था शादी कोई ख्वाब सुना, मैंने कहा सारी रात तो सफर करता रहता हूँ, सुबह की नमाज के बाद सोता हूँ, वो दिहाड़ी दिया ख्वाबा मतबारी नहीं मैं तो ध्यान दिल को ख्वाब देखता हूँ तो मतबारी नहीं, तो रात को सोने का मौका ही नहीं मिलता ना कोई सोने देता है। तो साहेब लेकिन उन्होंने मुझे हक लिखा कि शाह साहब ने यह बताया कि मैंने वजीफा शुरू किया दुरूद शरीफ का, तो मैं क्या दुरूद शरीफ का वजीफा पढ़ पढ़ रहा था खा रहा था कि ना आप देख रहा, तो मेहमान ने मुझे बताया आप कौन सा दुरूद पढ़ पढ़ है कितनी मरतबा आप और क्या करते हैं, तो मैंने उनको हक लिखा कि भाई मेरे ये तो रात की बातें होती हैं हम किसी को बता नहीं सकते, लेकिन मेरा कोई वजीफा नहीं, मेरा सिर्फ यही वजीफा है कि मैं गलियों में चलता हूं तो मैं अल्लाह के ताल्लुक हुजूर के ताल्लुक पर फख्र करता हूँ, बादशाह छोटे लग रहा था, मैंने कभी किसी बादशाह को बड़ा नहीं समझा, किसी किसी दौलतमंद को बड़ा नहीं समझा, मैंने कहा जो गदाकार हुजूर का और जो बेकारी हो रहा है आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और जिसके दिल की धड़कनों में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम हो, मेरा सबसे बड़ा वजीफा यह है कि मैं गली गली या रसूलल्लाह करता हूं। ब्रदर गिरामी, तो इखलास के साथ मैं आपको बताऊं कि इखलास के साथ आप अमली जिंदगी इख्तियार करें और अंदर का रिश्ता रसूलुल्लाह अलैहि सलाम के साथ उस्तवार करें, आप खसारे की दुनिया से निकल जाएंगे और अल्लाह ताला आपको एक ऐसी दौलत अता फरमाएगा कि जिस दौलत को यहां ना मापा जा सकता है ना तोला तोला जा सकता है। उसके बाद वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस्सब्र, जिंदा कौमें इन दो चीजों को फरामोश नहीं कर सकती, हक की तलकीन हक की तलकीन हक की तलकीन हक की तलकीन और हक पर सब्र और इस्तिकामत और पाबंदी के साथ अपने मसले को न छोड़ना, अपनी सोचों को खैरबाद न कहना, अपने अफकार से दूर न रहना, ये वो नुक्ता है और ये वो नुक्ता ये निशा है कि अगर किसी को हासिल हो जाए तो शायद वो आखिर कुछ तो है ना, मुझे इंसाफ से फैसला करके दे, कुछ तो है ना कि इमाम हुसैन ने बादशाह पर थूक दिया और अपनी गर्दन कटवा दी और जान शहादत नौश कर दिया, खैमों को आग लगी हुई है और बच्चे शहीद हो रहे हैं और मर्द खुदा और नवासे रसूल वो चांदनी रात में रेत के कलेजे पर अपनी पेशानी रखे हुए है और कह रहा है कहे मौला ये करीम मेरी गर्दन कट जाएगी लेकिन तेरी मोहब्बतों के झंडे को सन्नगू नहीं होने दूंगा। तो साहेब इंसानियत का कमाल, इंसानियत की मेराज, इंसानियत की इस्लाह, इंसानियत का उरूज, इंसानियत की कंस्ट्रक्शन, इंसानियत की तामीर, इंसानियत का वक्का और इंसानियत की आबरू इसमें है कि वो मेरे मुस्तफा की तहरीज को जोड़ दे और उनकी चौकट पर हाजिरी दे दे, फिर देखो अल्लाह करीम कैसे क्या अता करता है। और खसारा इसमें है कि उससे दूर चले जाना, इसी पर इत्तेफाक करके आपसे इजाजत चाहूं, मेरे साथ नारा लगाइए, नारा तकबीर अल्लाह तकबीर अल्लाह रिसालत अल्लाह रिसालत मोहम्मद से वफातों में तो हम तेरे हैं ये जहां की है करा वो कलम माशाल्लाह। बैठ जाओ बैठ जाओ भाई, अगे ना हो अगे ना हो। Oh.
ये सलाम आज जमाना हो कबूल हजारों सलाम मदीने के जान हजारों सलाम मदीने के जान लाखों सलाम मदीने के जान लाखों सलाम मदीने के जान مولانا محمد المبارك صلى الله وسلم عليه امين صلاه وسلام عليك يا رسول الله امين صلاه وسلام عليك يا حبيب الله امين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار پروردگار عالم اے جڑا عظیم و شان پروگرام منعقد کیتا گیا ہے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما امین پروردگار عالم تو بیانات ہوئے ہیں اور جو قبلہ شاہ صاحب نے بیان فرمایا ہے اللہ سب اپنی بارگاہ میں قبول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم